अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। जब इमाम हुसैन जंग कर रहे थे तो गैब से आवाज़ आई थी, रोक दो तलवार को वरना दुनिया को कजा आ जाएगी। आज जंग पर सारी मखलूके खुदा आ जाएगी। मुंतज़िर जन्नत हैं, जन्नत में चले आओ, वरना ए हुसैन जन्नत खुद नंगे पांव चलकर करबला आ जाएगी। जिस तरह हुसैन ने इस्लाम को बचाया था उसी तरह हमारा भी फर्ज बनता है, और जिस तरह जन्नत ने हुसैन का इंतज़ार किया था उसी तरह हमारा भी इंतज़ार करते हैं। बस हम दीन के वफ़ादार बन जाएं, बस हम दीन के वफ़ादार बन जाएं। अल्हम्दुलिल्लाह।